नमस्कार मित्रों, मैं राहुल मिश्रा और आप सभी का मेरे YouTube चैनल ज्योतिष संस्कार में स्वागत है। शकुन अपशकुन विचारों में से एक ऐसा विचार जिसके बारे में हम लोग हमेशा सोचते हैं कि क्या ऐसा हमें विचार करना चाहिए या नहीं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं जो स्क्रीन पे आपके सामने दिख रहा है, छींक विचार के बारे में। कई बार हमारे मन में यह प्रश्न होता है कि यात्रा करते समय या कोई शुभ कार्य करते समय या घर से निकलते हुए या कोई ऐसा कार्य करते हुए जिसमें हमें लगता है कि कोई हमें टोके ना, कोई रोके ना, ऐसा काम करते हुए यदि कोई छींक दे तो क्या वह काम करना चाहिए। आज भी हम लोग कई बार इस प्रश्न को अपने आप से पूछते हैं। तो आज इसी प्रश्न के उत्तर के लिए हमने घाघ और भटरी की कहावतों में से एक कहावत आपके सामने प्रस्तुत करी है। घाघ बहुत ही अच्छे ज्योतिषी माने गए थे, जिन्होंने अपने कविताओं और छंदों के माध्यम से अपने ज्योतिष रूपी ज्ञान को हमें समर्पित किया है। तो आज हम देखते हैं कि छींक विचार में क्या मुख्यतः चीजें मानी गई हैं। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा जो मैंने आपके सामने कहावत लिखी हुई है। कहावत कुछ इस प्रकार है। सन्मुख छींक लड़ाए भाखे, पीठ पाछली सुख अभिलाखे, छींक दाहिनी धन को नासे, छींक बाई सुख प्रकाशे, ऊंची छींक महासुखकारी, नीची छींक महाभयकारी, अपनी छींक महादुखदाई, भडरी जोशी यूं समझाई। अर्थात यहां विचार हो रहा है छींक का। तो घाघ और भडरी कहते हैं कि सामने की छींक मतलब सम्मुख आपके सामने की जो छींक होती है, अगर वह आए तो जब भी आप कोई कार्य करेंगे तो उस कार्य में लड़ाई होनी निश्चित है। जब कभी पीछे की तरफ छींक आए तो वो छींक हमेशा सुखदाई होती है और सभी फलों को प्रदान करने वाली होती है। जब कभी दाहिनी छींक आती है या किसी भी कार्य करते समय किसी व्यक्ति की दाहिनी छींक आए तो ऐसे में धन का नाश होता है। यदि बाईं छींक आए तो सभी प्रकार की सुख प्राप्ति मानी गई है। यदि ऊंची छींक आए तो वह सबसे ज्यादा शुभकारी और सुखकारी मानी गई है। लेकिन उसी स्थान पर यदि नीची छींक आए तो वह महाभयकारी मानी गई है। अपनी छींक अर्थात जातक की खुद की छींक अगर आए और वह उस समय कोई भी कार्य को करना प्रारंभ करे तो वह महादुखदाई होता है। भटरी जोशी ने हमें कुछ इस प्रकार से समझाया है और इन कहावतों में एक किस्सा भटरी जी ये भी लिखते हैं कि अपनी छींक राम बन गए हूं, सीता हरण तुरंत भय हूं। अर्थात कि जब राम को वनवास हो रहा था उससे पहले राम की छींक वन जाते समय राम को छींक आई, जिसके कारण उन्हें अधिक कष्ट उठाने पड़े। इसके बाद यह विचार थे जिसे हम मानते हैं और यह हमें मानने भी चाहिए, क्योंकि यदि किसी विचार के करने से हमें कोई कष्ट दूर होता है या कोई भलाई हो सकती है तो उसका विचार अवश्य करना चाहिए। इसके साथ में कुछ और विचार जो मैंने सरल हिंदी में लिखे हैं जिसे आप पढ़कर एक बार में समझ सकते हैं। देखिए, प्रथम, रसोई में दूध उबालते समय यदि किसी गृहिणी, किसी माता, किसी बहन को छींक आए तो यह अत्यंत आपत्तिजनक माना गया है। इस समय में व्यक्ति को किसी भी यात्रा, किसी भी कार्य के लिए नहीं निकलना चाहिए। यदि शुभ कार्य के लिए जाते समय गाय या उसका बछड़ा छींक दे तो यह निश्चित ही शुभ माना गया है। यह शकुन धन वृद्धि का भी सूचक है। तीसरा, रास्ते में अथवा घर के बाहर यदि कुत्ता छींक दे तो विघ्न तथा विपत्ति का सूचक होता है। लेकिन यदि यही कुत्ता एक बार से अधिक बार छींके
तो आप कार्य के लिए यदि जाएंगे तो संभावना है कि विपत्ति टल जाए। इसके बाद हम बात करें, दवाई का सेवन करते समय यदि किसी व्यक्ति को छींक आती है और औषधि गिर जाए तो रोग का निवारण शीघ्र ही समझना चाहिए तथा बीमार व्यक्ति शीघ्र ही अच्छा स्वस्थ लाभ प्राप्त करता है। यदि आपके मार्ग में गजराज छींक दे तो राज लाभ प्राप्त होता है, अर्थात यदि आप रास्ते में हैं और आपके रास्ते में गजराज पड़ जाए और वह छींक दे तो वह अत्यंत ही शुभ माना गया है और जब भी जिस भी कार्य के लिए आप जाएंगे वह निश्चित ही होना है। अंत में शमशान, दुख स्थान तथा किसी दुर्घटना स्थल पर कोई व्यक्ति छींक मार देता है तो इसे वैदिक साहित्य में शुभ माना जाता है। शमशान और दुख स्थान का अर्थ है, दुख स्थान अर्थात हॉस्पिटल या कोर्ट या ऐसा स्थान जहां व्यक्ति को जाने पे कष्ट प्राप्त होता हो। यदि ऐसे स्थान पर कोई व्यक्ति है और वो छींक मारता है या छींक आ जाए तो कई बार उसका कष्ट समाप्ति की ओर होता है। ध्यान रहे मित्रों, जो छींक की हम बात कर रहे हैं यह छींक बनावटी छींक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आजकल व्यक्ति बनावटी छींक भी मारते हैं। तो वह छींक होनी चाहिए जो अपने आप आए। यदि ऐसा होता है तो जो विचार यहाँ पे दिए गए हैं, जो भी विचार हमारे ग्रंथों में हैं, उसके अनुसार फल अवश्य प्राप्त होता है। आशा करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक से अधिक लोगों को जानकारी को साझा करें। यदि कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप सुझाव भी दे दीजिए, या किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे आप चाहते हैं कि वीडियो बनाई जाए ताकि सभी लोगों को उसकी जानकारी प्राप्त हो पाए, तो आप उस टॉपिक को भी शेयर कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। सीताराम।